अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये देखिए 5 दिनों बाद तो ये आज मैं आपसे फिर एक दफ़ा शेयर कर रहा हूँ। देखिए माशाल्लाह से 5 दिनों बाद फिर से इनके ग्रोथ काफ़ी हो गई है। ये आपको हाई कार्ड है और आपको बोल है इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब इनको हमें डोली में डाल देंगे, अंदर सर्दी लग रही है इन्हें। तो चलें अगली नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो ये आपको हाई कार्ड है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो आने वाली नई वीडियो आपको देखने को मिलेंगी।